नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नवीन सोनी सर यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं हूं नवीन सोनी, आप देख नवीन सोनी सर चैनल। दोस्तों अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन उसको क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे बनाए नए नोटिफिकेशन जो प्राप्त होते रहें। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं तवेरा की। दोस्तों मैं तवेरा के अंदर आपसे ही एक प्रॉब्लम जो है वो जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि वो क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों मैं एक तवेरा को लेके जाता हूँ तो नीचे की साइड में खटपट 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 की आवाज़ आती है। मैंने उसको कम से कम भी 10 मिस्त्रियों को दिखा दिया है। कोई तो सस्पेंशन की बताता है, कोई कहता है सस्पेंशन सारा खुलेगा, कोई कह रहा है टायर सारा खुलेगा, कोई कह रहा है कि इसके अंदर जो पीछे साइड में जो इसके सॉकर्स वगैरह हैं वो ख़राब हो गए हैं, या इसके पत्ते वगैरह हैं वो लूज़ हो गए हैं, या पत्ते जो है उसके अंदर आवाज़ आ रही है, या वहाँ से बुश वगैरह है वो गड़बड़ हो गई है। दोस्तों मैंने जो बुश वगैरह है उसको भी चेंज कर लिया है, पत्ते वाली को। इसके अलावा दोस्तों मैंने जो सॉकर्स है उनके बुश भी चेंज कर लिए हैं। आगे वाले सस्पेंशन उसके भी अंदर भी थोड़ा बहुत मैंने 1-2 चीज़ें लगाई हैं, वो सारा करके मैंने देख लिया। फिर भी दोस्तों खटपट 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 के चलते हुए आवाज़ आ रही। टायर भी मैंने खुला के देख लिया, बेरिंग भी सही है। तो दोस्तों मुझे समझ नहीं आ रहा कि वो आवाज़ कहाँ से आ रही है। मैं अभी आपके साथ जो वीडियो है वो शेयर कर रहा हूँ कि कैसे कैसे मैं चल के गया, मैंने जो कहाँ पर ये मतलब ये जो आप देख रहे हैं माइक मैंने लगाया है गाड़ी के नीचे की साइड में, और खटपट की आवाज़ थोड़ी थोड़ी मैंने महसूस कराने की आप लोगों के लिए कोशिश की है। तो दोस्तों आप कमेंट करके बताइए कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं आज आपसे हेल्प मांग रहा हूँ इस प्रॉब्लम से कि ये प्रॉब्लम कैसे दूर होगी, क्योंकि दोस्तों मैं भी परेशान हूँ, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि मैकेनिक्स को ही समझ में नहीं आया तो मुझे दोस्तों आने की संभावना थोड़ी सी कम लग रही है। मुझे आ सकता है लेकिन मुझे अभी समझ में नहीं प्रॉब्लम क्या है। आप लोगों को तवेरा रखते हुए काफ़ी साल हो गए होंगे, आपके सामने भी ऐसे खटपट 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 मैं बता रहा हूँ आपको। जैसे गाड़ी चल के जाएगी तो ऐसे बिल्कुल नॉर्मल हाईवे पर बिल्कुल सही चलेगी, लेकिन जो दोस्तों अपन टर्न करेंगे या थोड़ा सा गड्ढे वगैरह आ जाएंगे तो ऐसे आवाज़ आएगी खटपट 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 खटपट। फिर थोड़ी देर और बिल्कुल सही चलेगी, फिर खट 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 आवाज़ आएगी। तो ये आवाज़ बिल्कुल से मतलब कंटिन्यू नहीं है। मतलब लॉन्ग में चलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो ही दोस्तों कोई गड्ढे आ गया, मोड़ वगैरह आ गया, गाड़ी स्पीड दे रहे हैं तो उस समय दोस्तों खट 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 की आवाज़ आती है और कुछ नहीं है। तो मैकेनिक्स को भी ये समझ में नहीं आया है। मैंने सारा देख लिया है, नक्खे की सेटिंग देख ली है, नक्खा वगैरह है वो भी बनवा लिया, सारा नक्खा भी बनवाना पड़ा था एक बार मुझे नीचे साइड में जो गाड़ी के नीचे बनता है। तो दोस्तों आप ज़रूर अपने जो विचार है वो इस वीडियो में जो कमेंट है उस कमेंट बॉक्स उस कमेंट में आप ज़रूर व्यक्त करें। मैं उससे रिलेटेड जो भी कोई प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन करने की कोशिश करूँगा, देखूँगा कि ये प्रॉब्लम जो है बिल्कुल से सही हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों चलते हैं गाड़ी की तरफ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये है शेवरोले तवेरा, और मैंने इसके अंदर देखिए दोस्तों गाड़ी को स्टार्ट कर रखा है और माइक जो है वो टायर के पास में लगा रखा है। राइट हैंड वाला जो टायर है उसके जस्ट नीचे मैंने माइक लगा रहा है, क्योंकि मेरे को दोस्तों ये आवाज़ है वो इसी साइड से आ रही है, और साइड से भी हो सकती है लेकिन मुझे इस साइड से आ रही है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक माइक लगा दिया है। और इस माइक से कवर करेंगे तो दोस्तों गाड़ी की नॉइज़ भी साथ साथ आएगी, लेकिन उस नॉइज़ को पहचानने की कोशिश कीजिए जो खटखट खटखट की हो रही है साथ में। दोस्तों यदि आपको समझ में आए तो ज़रूर कमेंट करके बताना, क्योंकि मैंने बहुत लोगों को यहाँ पर दिखाया है, लोगों को समझ में नहीं आया है। मैंने माइक भी लगा दिया, माइक लगा के मैं चेक करने वाला हूँ कि कहाँ से आवाज़ आ रही है, क्या इस साइड से आ रही है क्या दूसरी साइड से आ रही है, लेकिन इसी साइड से आ रही है। तो दोस्तों अभी मैं गाड़ी को आगे लेके जा रहा हूँ, आप देखते रहिए।
तो दोस्तों अभी आपने देखा कि ये खटखट खटखट की आवाज़ आ रही थी, बिल्कुल ज़्यादा तो सुनाई नहीं दे रही थी क्योंकि गाड़ी का जो इंजन है उसकी साउंड ज़्यादा थी। तो दोस्तों मैंने बीच बीच में लाइन दी है, खटपट खटपट लिख के दिया है, तो आप थोड़ा सा महसूस करने की कोशिश कीजिए। वो आवाज़ बिल्कुल से हर जगह नहीं आती, कहीं कहीं आती है। तो दोस्तों अपने सुझाव जो है वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में प्रस्तुत करें। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको आज का मेरा बनाया वीडियो बिल्कुल से पसंद आ गया होगा। कई बार क्या होता है दोस्तों, मैं खुद भी समझने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों से कि मुझे आप बताएं कि इसमें क्या प्रॉब्लम्स है। दोस्तों मिलते हैं अच्छे वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ रहे। जय श्री श्याम, राधे राधे।